नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम राज ठाकुर और मैं इस टाइम करसोग में हूं। मेरे साथ ये सामने बैठे हैं मिस्टर डोलाराम और मिस्टर प्रताप, जो करसोग के लोकल लीडर हैं। बहुत ही शानदार एक यूनिक रिजल्ट आया है रेनेटस के कढ़ाइयों का। हाँ जी, डोलाराम जी, उम्र कितनी है सर आपकी? मेरी सर 49 है सर। थोड़ा तेज बोलिए सर। 49 सर। कहाँ के रहने वाले हो आप? मैं मुकरसोग से हूँ सर। करसोग से। आपको क्या तकलीफ थी सर, बताइए। मुझे एलर्जी थी सर, जुकाम टाइप होता था एकदम सर। अच्छा, कितने समय से था? ये 10 कर साले हो गए सर। 10 साल हो गए। उसके लिए आपने क्या क्या किया? ये काढ़ा यूज किया मैंने सर। नहीं, जब आपको 10 साल पहले ये प्रॉब्लम थी तो उससे पहले क्या क्या किया आपने? कोई दवाइयां, कोई हाँ, ट्रीटमेंट? दवाइयाँ तो ली सर काफी, वैसे उससे आराम नहीं हुआ सर। आराम नहीं हुआ। हाँ जी। ये काढ़ा आपने लिया कितने टाइम पहले? ये लिया था मैंने सर 20 दिन पहले ही। इसके कितने डोज आपने लिए? इसके 20 डोज लिए सर मैंने। और कितना आराम है आपको? 50% आराम है सर ऊपर। 50% आराम हाँ हो जी। गया बिल्कुल। खांसी तो मेरी खत्म हो गई है वैसे सर बीच में ना। वेरी गुड। और कोई शरीर में कोई प्रॉब्लम? जैसे बवासीर थी सर, वो भी हल्की सी ठीक हो गई, इम्प्रूवमेंट कढ़ाई से काफी। बवासीर में भी आपको आराम आया? आराम है सर, बस शरीर काफी स्ट्रोंग जैसा लगता है सर। वेरी गुड, बहुत जबरदस्त। हाँ जी। अब आपको पूरा भारत देख रहा है। आप ये कढ़ाइयों के लिए पूरे भारत को क्या संदेश देना चाहेंगे डोलाराम जी? मैं चाहता हूँ कि सब इसको यूज करें सर, जितनी भी बीमारियां हैं इससे काफी रिकवर होती है सर। वेरी गुड, थैंक यू सो मच, रॉकिंग रेंटर्स। ठीक, धन्यवाद।